वर्ल्ड का बेस्ट बॉलर? नहीं यार, अभी तो वर्ल्ड के बेस्ट बैट्समैन के डंडे उड़ाना बाकी है। आ रहा हूँ चीकू भैया, और इस बार आप मेरी टीम में भी नहीं रहेंगे। चीकू भैया ने कैप्टन को स्लेज करेगा? चल, आखिर सीख ही गया तू। बस चीकू भैया से कोई उधारी एक्सपेक्ट मत करना। वीवो IPL 23 मार्च से स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क और हॉटस्टार पर।